بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أعطى لله ومنع لله وأحب لله وأبغض لله فقد استكمل الإيمان او كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، ذوالحجہ کا مہینہ چل رہا ہے. اس مہینے کے ساتھ اسلامی شعائر کا تعلق ہے. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ذوالحجہ ان مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے محترم احترام والے اور اشہر حرم سے تعبیر فرمایا ہے کہ ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم، کہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک زمین و آسمان کی پیدائش کے دن سے ہی مہینے جو ہیں وہ 12 ہیں، جن میں سے 4 مہینے حرمت والے احترام والے ہیں. ان میں سے ایک مہینہ ذوالحجہ کا بھی ہے، جس کو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ثلاث متوالیات، 3 مہینے یکے بعد دیگرے لگاتار ہیں، ذوالحجہ، ذی قعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا رجب. یہ 4 مہینے ہیں. سب سے پہلے تو پورا مہینہ حرمت والا ہے، دوسرے اس مہینے کے ساتھ احکام اللہ تبارک و تعالی نے مختلف احکام اس مہینے سے متعلق کیے ہیں. حج کا مہتم بالشان عمل اسی مہینے کے اندر ہوتا ہے، اور اس کے اندر، اس حج کے اندر جو ارکان ہیں، ان ارکان میں سے ایک اکثر کا تعلق جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہے. اور حج کی ابتدا اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ، بلکہ امت مسلمہ کے لیے، دین حنیف کے ماننے والوں کے لیے وہیں سے کیے، جس کو اللہ نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا وَاذِن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، کہ آپ اعلان کر دیجئے حج کا. ابراہیم علیہ السلام سے کہا جا رہا ہے وَاذِن فی الناس بالحج، آپ لوگوں میں حج کا اعلان کر دیجئے، دور دراز سے لوگ آپ کے پاس آئیں گے حج کرنے کے لیے، یعنی مکہ معظمہ کے اندر. حج کے اعمال اکثر ان کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہے، اسی کا کوئی نہ کوئی نمونہ موجود ہے حج کے اندر. یہ عمل بھی ذوالحجہ کے مہینے کے اندر ادا کیا جاتا ہے. قربانی کا عمل اور مسلمانوں کا تہوار یہ بھی اسی مہینے کے اندر ہے، اس کا تعلق بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے. لہذا مجموعی طور پر اس مہینے کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے ساتھ ایک خاص تعلق ہے. اسی وجہ سے آج میں نے جو شروع میں آیت تلاوت کی ہے، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے اندر آنے والے امتحانات کا تذکرہ کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کے کامیاب ہونے کا اعلان بھی فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اس وقت کو یاد کیجئے جب اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے آزمایا چند چیزوں کے اندر، فاتمہن، تو ابراہیم علیہ السلام نے اس آزمائش کو مکمل کیا، یعنی اس کے اندر کھڑے اترے. اس پر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو مژدہ سنایا، خوشخبری سنائی ہے انی جاعلک للناس اماما،
कि मैं आपको लोगों का इमाम और पेशवा बनाने वाला हूँ। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस वक्त अपनी आने वाली नस्ल को नहीं भूले और फरमाया قال ومن ذريتي, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझी को नहीं मेरी ज़ुर्रियत और मेरी औलाद में से भी इमाम और पेशवा बना दीजिएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने दुआ इनकी कबूल फरमाई एक शर्त के साथ, قال لا ينال وعد الظالمين, के आपकी बात कबूल है लेकिन मेरा ये वादा ज़ालिमों को नहीं पहुँचेगा, ज़ालिमों को पेशवा नहीं बनाया जाएगा। ज़ालिम से मुराद कौन? हम ज़ालिम का सिर्फ एक माना समझते हैं, किसी ने किसी के ऊपर जुल्म कर दिया, उसका हक़ दबा दिया, उसको नाजायज़ तकलीफ़ पहुँचा दी, ये आदमी ज़ालिम है। ये जुल्म का एक माना है, यकीनन ये भी जुल्म है लेकिन ये जुल्म का एक माना है। क़ुरान कहता है सबसे बड़ा जुल्म इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। उलमा ने जुल्म की जो तारीफ़ की है वो ये वज़ुल शय फ़ी गैर महलही, किसी चीज़ को उसकी असल जगह से हटा देना ये जुल्म है। किसी का कोई हक़ है वो हक़ उस तक न पहुँचाना ये जुल्म है। किसी का कोई मर्तबा उसको उस मर्तबे पर न पहुँचाना ये जुल्म है। जिस चीज़ का जो हक है, जिस चीज़ का जो मर्तबा है, उस मर्तबे तक उसको न पहुँचाना ये जुल्म है। लिहाजा दुनिया के अंदर सबसे बड़ा मुस्तहिक जो है वो अल्लाह तबारक व तआला है इस बात का कि उसकी इबादत की जाए, लिहाजा इबादत के अंदर किसी और को शरीक करना ये अल्लाह के हक को ज़ाया करना है और ये सबसे बड़ा जुल्म है। इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, और अल्लाह की वहदानियत का तसव्वुर और इसका मानना ऐसा ज़रूरी है कि अगर कोई आदमी, फ़क़ा ने इस मसला लिखा है, अगर कोई आदमी ऐसी जगह पर हो कि वहाँ उसका किसी और से ताल्लुक़ ही ना हो, अकेला किसी जंगल बयाबान के अंदर है, ज़िंदगी में किसी इंसान से उसने मुलाकात ही नहीं की है, लेकिन दुनिया के अंदर है, दुनिया की गर्दिश को देख रहा है, अपने आसपास के चरिंद परिंद को देख रहा है, नबातात और हैवानात को देख रहा है, लिहाजा एक सलीमुल फितरत अक्ल की बुनियाद पर इसका तौहीद का मानना वाजिब है। ये ऐसा हुक्म है जो किसी भी हालत में टलता नहीं है। लिहाजा जो आदमी इसके अंदर अल्लाह को हक को ज़ाया कर दे वो सबसे बड़ा ज़ालिम, इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम। मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये शर्त रखी ला यनालु अदी ज़ालिमीन, आपकी ज़ुर्रियत में से उन लोगों को मेरा ये वादा नहीं पहुँचेगा जो जुल्म करने वाले हैं। बड़ा जुल्म शिर्क है और उसी हिसाब से नीचे आते चले जाइए, जितना बड़ा गुनाह उतना बड़ा जुल्म। अल्लाह तबारक व तआला ने वादा फरमाया है उम्मत मुस्लिमा से, इसलिए कि यह उम्मत रूहानी तौर पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद है। कब वादा? कब है वादा? तब है जब ज़िंदगी भी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीक़े पर हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का क्या तरीक़ा रहा है? आपकी ज़िंदगी उसकी पूरा नमूना है। मैं मुख्तसर में उसके तरफ इशारा करता चलूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश ऐसे घराने के अंदर हुई जिस घराने के अंदर सिर्फ बुत पूजा नहीं जाता था बल्कि बुत बनाया जाता था। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब शुऊर को पहुँचे हैं तो उन्होंने अपने बाप को नसीहत की, या अबती इन्नी कद जाअनी मिनल मुल्क माल, या अबती इन्नी कद जाअनी मिनल इल्म मा लम यातिका फत्तबिअनी अहदिका सिरातन सविया। नबूवत मिली है कि मेरे रब, अब्बा जान मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं है, फत्तबिअनी लिहाजा आप मेरी इत्तबा कर लीजिए, मैं आपको सीधे रास्ते की रहनुमाई करूँगा। या अबती इन्नी, या अबती लाता अबुदी शहीद इन लिमताबुद माल, या अबत लिमताबुद माला यस्मा वला युबसिर वला युग्नी अनका शैआ, यहाँ से शुरुआत की है। अब्बा जान ऐसी चीज़ की इबादत क्यों करते हैं जो ना देख सकता है ना सुन सकता है, आपको किसी तरह का फ़ायदा नहीं पहुँचा सकता, मेरे पास इल्म है
आप मेरी इत्तबा कर लीजिए, मैं आपको सीधे रास्ते की रहनुमाई करूँगा। या अबति ला तअबुदु शैतान, अब्बा जान शैतान की परस्तिश मत कीजिए, शैतान अल्लाह का बड़ा नाफरमान है। इन्नी अखाफ अन यमस्सक अज़ाबुन मिनर रहमान फतकून लिश्शैतान वलिया, अब्बा जान मुझे इस बात का खौफ है, अन यमस्सक अज़ाबुन मिनर रहमान कि रहमान की तरफ से आपको कोई अज़ाब पहुँच जाए और आप शैतान के दोस्त बन जाएं। ये नसीहत कर रहे हैं अपने बाप को वहदानियत पर लाने के लिए। यहाँ से दावत शुरू है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। यहाँ उलमा ने एक नुक्ता लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब का तज़किरा है और अज़ाब जो होता है नतीजा वो कहर का होता है, गुस्से में अज़ाब दिया जाता है, और अल्लाह तबारक व तआला ने रहमान के साथ अज़ाब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। बताया ये उलमा ने कि अल्लाह की असल सिफत तो यह है किसी को अज़ाब देता नहीं है, लेकिन जब बंदा हद से तजावुज़ कर जाए तो फिर सिफत रहमत के बावजूद एहकाक हक़ के लिए, या यूँ कह लीजिए अदल व इंसाफ़ के लिए, अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को अज़ाब देता है ताकि दूसरों लोग इससे नसीहत पकड़ें। लेकिन वालिद साहब ने बात सुनी नहीं और कहा अराग़िबुन अंत अन आलियति या इब्राहिम लैन लम तंतहि लअर्जुमन्नका वाहजुरनी मलिया। क़ाल सलाम, वाक़िया तफ़सीली है। कहा छोड़ दीजिए, छोड़ दो मेरे माबूदों का बुरा भला कहना, छोड़ दो, नहीं हो सकता, छोड़ कर चले जाओ मुझको। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनको छोड़कर चले गए और ये कहते हुए गए सअस्तग़फिरुलका रब्बी, मैं तो अपने रब से आपके लिए इस्तग़फ़ार करता रहूँगा। ये मसला अलग है कि गैर मुस्लिम रिश्तेदार के लिए इस्तग़फ़ार जायज़ है कि नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये कह दिया था, मा कान नबी वल्लज़ीन आमनु अन यस्तग़फिरू लिल्मुश्रिकीन वलो कानू उली क़ुर्बा। नबी के लिए और ईमान वालों के लिए मुनासिब नहीं है कि वो किसी मुशरिक के लिए इस्तग़फ़ार करें, चाहे वो करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो। तो पता चला इस्तग़फ़ार जायज़ नहीं है। वहीं अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी आयत के अंदर जवाब दे दिया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुतय्यन वक्त तक अपने बाप के लिए इस्तग़फ़ार किया था, जब उनको मना कर दिया गया तो उन्होंने इस्तग़फ़ार करना छोड़ दिया था। बहरहाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़कर चले गए, फिर हिजरत की है, छोड़ा है तो हिजरत की है, इराक़ गए, इराक़ से शाम गए, शाम से मिस्र गए, वतन को छोड़ा इसी दीन के लिए। फिर औलाद नहीं हो रही थी, मैं मुख्तसर में सब कर रहा हूँ, औलाद नहीं हो रही थी, तकरीबन 90 या 92 साल की उम्र के अंदर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को औलाद हुए इस्माइल अलैहिस्सलाम की शक्ल में, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के बदन से। जब ये बच्चा बड़ा हुआ, बीच में नमरूद का वाक़या पेश आया, सारी चीज़ें हैं, फिर जब बच्चा बड़ा हुआ तो अल्लाह बच्चा अभी छोटा ही था तो हुक्म आ गया कि इसको बीवी और बच्चे दोनों को ले जाकर छोड़ दो। कहाँ? ऐसी जगह पर जहाँ ना आदम है ना आदमजाद, ना कोई सब्ज़ा है ना पानी है, पहले से बताया नहीं गया। इब्राहिम जिब्रील अलैहिस्सलाम रहबर के तौर पर चल रहे हैं साथ में और एक जगह जाकर कह दिया कि यहीं छोड़ दो। हाजरा अलैहिस्सलाम पूछ रही है, मुझे छोड़कर कहाँ जा रहे हो? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म हो गया कि आप जाइए, ये यहीं रहेंगे। कोई जवाब नहीं दे रहे हैं। आखिर में उन्होंने पूछा, क्या अल्लाह का यही हुक्म है? सर हिलाया, अल्लाह का यही हुक्म है। तो ये ईमान ही ईमान बोला है हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम का कि इदल लन युज़ैअना अबदा, कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह हमें कभी ज़ाया नहीं करेगा। और फिर जो खजूर और बशकीज़े में पानी देकर गए थे, कुछ दिनों में वो ख़त्म हो गया, अब भूख है और प्यास है। फिर वो वाक़या पेश आया कि इब्राहिम सफ़ा और मरवा के दरमियान चक्कर लगाया है पानी की तलाश के अंदर, और अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए से जमजम का कुआं बनवाया, जमजम का चश्मा जारी कराया। एक रिवायत के मुताबिक उन्होंने पाँव मारा, अपना जमजम का चश्मा जारी हो गया, और एक रिवायत के मुताबिक जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपना पर मारा है और जमजम का कुआं जारी हो गया, चश्मा जारी हो गया। इतने के बाद अल्लाह उस वक्त जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने अहले खाना को छोड़कर वापस आ रहे थे, उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, जब घर वाले नज़रों से ओझल हो गए और एक पहाड़ की ओट में आ आए और ये जो
आजमाइश थी, आजमाइश मुकम्मल हो गई, तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ किए, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरी ज़ी ज़रअइन इंदा बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलाता फ़जअल अफ़ीदतन मिनन्नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी वमा नुलिन वमा यख़्फ़ा अलल्लाह मिन शैइन फ़िल अर्ज़ वला फ़िस्समा अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी वहबा ली अला अल-किबरि इस्माईल व इसहाक इन्न रब्बी लसमीउ अद्दुआ रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति वमिन ذُرِّيَّتِي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ये लंबी दुआ की है, मैं तर्जमा सिर्फ पहली दुआ का कर देता हूँ। क्या कहा? ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ऐ हमारे रब, हमने अपनी अपने अहले खाना को ऐसी वादी के अंदर जिसके अंदर कोई सब्जा नहीं है, गैर दी ज़रइन, आपके पाक घर के पास, मोहतरम घर के पास हमने बसा दिया उनको। क्यों ये कुर्बानी क्यों दी है? रब्बना लियुक़ीमुस्सलाह, हमारे रब, ताकि ये नमाज के कायम करने वाले बने। यानी यह कुर्बानी इसलिए ताकि इनकी अपनी आखरत बन जाए। हम गौर कर लें अपनी ज़िंदगी के ऊपर। फ़जअल अफ़ीदतन मिनन्नासि तहवी इलैहिम, लिहाजा लोगों के क़ुलूब को इनकी तरफ मायल कर दिया। अभी यहाँ कोई नहीं है, ना सब्ज़ा है, ना आदमी है, कुछ नहीं है, लोगों के क़ुलूब को इनकी तरफ मायल कर दे, लोग इधर आए, लिहाजा ऐसा लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हुए हैं कि आज भी पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा ज़ायरीन उसी जगह पड़ जाते हैं। आगे फरमाया वरज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून, और उनको ऐसे फलों से रिज़्क अता फरमा, और उनको फलों से रिज़्क अता फरमा ताकि ये शुक्र करने वाले बने। दुनिया देख रही है कि आज उस इलाके के अंदर, मक्का मुकर्रमा के अंदर, दुनिया के जो फल मैसर हैं, पूरी दुनिया में कहीं इतने फल मैसर नहीं हैं। बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इस दुआ की बरकत से वो लोग जो अपने फल को उस इलाके की तरफ भेजते हैं, वो ये समझते हैं कि इससे हमारे फल के अंदर बरकत होगी। अरब का ये आम मिजाज है, चुनांचे लोग अपने बाग का पहला फल मक्के के अंदर भेजा करते थे ताकि हमारे फलों के अंदर बरकत हो जाए, और लोगों का मुशाहिदा है ये। वरज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून, अपनी औलाद को, अपने ख़ानदान को वहाँ बसाया, चले आए। फिर जब ये औलाद बड़ी हुई तो अब क्या देख रहे हैं? फलम्मा बलगा या माउसा कल या बुनैया इन्नी अराफिल मनाम, जब बच्चा बड़ा हुआ इनके साथ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ काम करने लायक हुआ। हज़रत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, तकरीबन 12 से 13 साल की उम्र का हुआ, अब बाप के बुढ़ापे का सहारा बनने लायक हुआ, तो कह रहे हैं इन्नी अराफिल मनामी अन्नी अज़बहु का फ़ंज़ुर माज़ा तरा, बच्चे से कह रहे हैं मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि तुमको ज़बह कर रहा हूँ, लिहाजा देख लो तुम्हारी क्या राय है। उलमा ने लिखा है यहाँ पर, यहाँ ये नहीं पूछ रहे हैं कि ये बताओ कि ख्वाब की बात पे अमल किया जाए कि नहीं, पूछ ये रहे हैं बताओ खुद से राज़ी हो कि ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। फ़ंज़ुर माज़ा तरा, लेकिन बेटा आइंदा होने वाला नबी और नबी के साहबजादे थे, कहा या अबत इफ़अल मा तुमर, वो भी जानते थे कि ये ख्वाब नहीं है, अल्लाह का हुक्म है, कहा अब्बा जान जो कहा जा रहा है कर गुज़रो। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सारा अमल किया और अपना काम पूरा कर दिया, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से ज़बह मुतय्यन नहीं था, छुरी भी चला दी। वतल्लहुल जबीन वना देनाहु अन्या इब्राहिम, नहीं, ज़मीन पर लिटा दिया और छुरी चलाई, लेकिन गर्दन कटी नहीं। और फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आवाज़ आई वना देनाहु अन्या इब्राहिम कद सद्दक़्तर रुकिया, यही तो ख्वाब देखा था कि बच्चे को ज़बह कर रहा हूँ, ये तो नहीं देखा था ज़बह कर दिया, इतना हो गया। कद सद्दक़्तर रुकिया, इब्राहिम तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। यहाँ पर मैं अक्सर कहा करता हूँ, हज़रत मौलाना तारिक़ जमील साहब का तर्जमा यहाँ पर मुझे बड़ा पसंद आता है। हज़रत तर्जमा करते हैं कि वना देनाहु अन्या इब्राहिम कद सद्दक़्तर रुया, इब्राहिम शाबाश,
बस एक लफ्ज, तुमने तो हक अदा कर दिया। और फिर आगे अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम, और हमने एक अज़ीम कुर्बानी इसके बदले में तुमको दे दी। जन्नत से मेंढा लाया गया जिसको इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह पर ज़बह किया गया। उलमा कहते हैं कि ये वही मेंढा था जो हाबील और काबील आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से दोनों ने कुर्बानी पेश की थी। हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई थी, और पिछली उम्मतों के अंदर तरीका ये था कि जब कोई कुर्बानी अल्लाह के रास्ते में पेश करता था तो आसमान से एक आग आती थी और उस कुर्बानी को खा जाती थी। ये इस बात की अलामत होती थी कि कुर्बानी कबूल है, और अगर आग नहीं आई तो कुर्बानी कबूल नहीं है। ये हाबील की कुर्बानी थी जो कबूल हो गई थी, और काबील की कुर्बानी कबूल नहीं हुई थी। ये वही मेंढा था जो भेजा गया जन्नत से। ये इस उम्मत का इम्तियाज़ है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के ऐब के ऊपर पर्दा डाला है। हम जब कुर्बानी करते हैं तो हर आदमी इस बात को यकीनी समझता है कि हमारी कुर्बानी कबूल है। कबूल होने और ना कबूल होने को अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ह नहीं किया इस उम्मत के लिए। इस उम्मत के इम्तियाज़ात नबी अलैहिस्सलाम ने गिनाए हैं, जुअलत लिल अर्ज़ मस्जिदा व तहूरा, पूरी ज़मीन इस उम्मत के लिए नमाज पढ़ने की जगह है, और ज़मीन से पाकी हासिल की जाती है। अगर पानी ना हो तो तयम्मुम कर सकते हैं। यह इस उम्मत का खासा है। पिछली उम्मतों के अंदर अपनी इबादत के लिए अपना इबादत खाना होना ज़रूरी था, और पानी का बदल मिट्टी नहीं थी। इसी तरह माल गनीमत के सिलसिले में भी पिछली उम्मतों के अंदर यही था कि आसमान से आग आती थी, माल गनीमत को खा जाती थी। ये इस बात की अलामत होती थी कि जिहाद कबूल है। लेकिन इस उम्मत के अंदर गनीमत को हलाल करार दे दिया गया, आसमान से आग नहीं आती। यह इस उम्मत का इम्तियाज है। और एक चीज़ और नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई है, यानी इस उम्मत के ऐब के ऊपर अल्लाह तबारक तआला ने पर्दा डाला है। मैं अर्ज ये कर रहा था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह पर दुम्बे को ज़बह किया, सब कुछ अपना पेश कर दिया, तब अल्लाह तबारक तआला ने तमगा दिया वैदी बतला इब्राहीम रब्बुहू बिकलिमातिन फातम्महुन। उस वक्त को याद कीजिए जब अल्लाह तबारक तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को चंद चीज़ों में आजमाया और उन्होंने उसको पूरा कर दिखाया। और फिर तो अल्लाह तबारक तआला ने मुज़्ज़ा सुनाया इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, मैं आपको लोगों का इमाम और पेशवा बनाने वाला हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरी उम्मत में, मेरी ज़ुर्रियत में भी ऐसे लोगों को जिनको इमाम और पेशवा बनाया जाए। तो अल्लाह तबारक तआला ने कहा ला यनालु अहदुल ज़ालिमीन, मेरा जो वादा है ये ज़ालिमों को नहीं पहुँचेगा। अब हम अपनी ज़िंदगी का मुआज़ना करें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से। जब शरई तकाज़े, शरीयत के तकाज़े हमारे सामने आते हैं तो हम अपने तकाज़ों को दबा कर शरीयत के तकाज़ों पर कितना अमल करने वाले हैं। इतनी कुर्बानी के बाद अल्लाह तबारक तआला ने मुज़्ज़ा सुनाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, हम चाहते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी तो अपनी मनचाही गुजारें, जी चाही ज़िंदगी गुजारें, ज़िंदगी के अंदर ईमान और आमाल की बुनियाद के नाम पर कुछ ना हो, और हमारे साथ मामला वो किया जाए जो उनके साथ किया गया। ई ख्याल अस्तो जुहाल, ई ख्याल अस्तो मुहाल अस्तो जुनू, इसी चीज़ को सामने रखकर जो रिवायत मैंने तिलावत की उसके अंदर अल्लाह तबारक तआला ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की बुनियाद बताई थी। बट कि ईमान किसको कहते हैं, मन आता लिल्लाह, जो अल्लाह के लिए दे, व मन अलिल्लाह, अल्लाह के लिए रोक ले, व अहब्बा लिल्लाह, अल्लाह के लिए मोहब्बत करे यानी उसको राज़ी करने के लिए, व अबग़ज़ा लिल्लाह, अल्लाह को राज़ी करने के लिए किसी से नफ़रत करे, फ़क़द इस्तकमलल ईमान, इसने अपने ईमान की तकमील कर ली। और जिसके अंदर ये चार चीज़ें ना हों, ईमान तो है लेकिन कामिल ईमान नहीं है। और अल्लाह तबारक व तआला की मदद जो मुतवज्जे होती है वो ईमान के कमाल के साथ मुतवज्जे होती है। लिहाजा इस ज़िलहिज्जा के मौके पर हम इस बात का आज़्म करें कि आइंदा ज़िंदगी के अंदर हमने आज अपने बकरे की कुर्बानी की है, अपने माल की कुर्बानी की है, और कुर्बानी करते वक्त हमने कहा है इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो ये दुआ नहीं है, ये एक अहद है कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना और मेरा मरना ये सिर्फ अल्लाह तबारक तआला के लिए। किस तरह दो आशिक और माशूक जब आपस में एक दूसरे के साथ जीने मरने की कस्में खाते हैं तो किस तरह निभाते हैं,
اپنے معشوق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ حقیقی عشق ہے ایک ایمان والے کا، اس عاشق نے اپنے رب کے ساتھ یہ قسم کھائی ہے، قسم تو نہیں کھائی ہے لیکن کہا ہے، وعدہ کیا ہے، ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، تو اس کے صحیح طریقے سے برتنے کا طریقہ بھی معلوم کر کے اس کے مطابق عمل کیا جائے، تب تو یہ زندگی بھی کامیاب ہے اور آخرت کی زندگی بھی کامیاب ہے، ورنہ پھر جو بات میں نے پہلے کہی کہ آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق عاجز رہے گا کہ اپنی جی چاہی زندگی گزارے، من اتبع نفسہ ہواہا وتمنا علی اللہ، عاجز ہے اپنی جی چاہی زندگی گزار رہا اور اللہ سے چاہتا ہے کہ جنت میں جنت الفردوس میں جگہ مل جائے، اسی کو شاعر نے کہا ہے کہ مسلمان ہونے کے بارے میں کہ یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسا سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔